أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم سورة الحجرات آية 13 اس کا سادہ ترجمہ یہ ہے کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو بکثرت زن سے اجتناب کیا کرو یقیناً بعض زن گناہ ہوتے ہیں اور تجسس نہ کیا کرو اور تم میں سے کوئی کسی دوسرے کی غیبت نہ کرے کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے پس تم اس سے سخت کراہت کرتے ہو اللہ کا تقوی اختیار کرو یقیناً اللہ بہت توبہ قبول کرنے والا اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. اسی آیت کریمہ سے تعلق رکھتی ہوئی یہ حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ غیبت کیا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کا رسول زیادہ جانتے ہیں. آپ نے فرمایا تیرا اپنے بھائی کا اس طرح ذکر کرنا جسے وہ ناپسند کرتا ہو. عرض کیا گیا کہ جو بات میں کہہ رہا ہوں اگر وہ میرے بھائی میں پائی جاتی ہو تو اس صورت میں آپ کا کیا خیال ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ بات جو تو کہہ رہا ہے اس میں پائی جاتی ہے تو تو نے اس کی غیبت کی, اگر وہ اس میں نہیں پائی جاتی تو تو نے اس پر بہتان باندھا ہے. تو غیبت سے مراد یہ نہیں کہ جھوٹی بات کرنا, بلکہ جو بات سچی ہو وہ بھی پیچھے پیچھے بیان کرنا یہ غیبت ہے. ایک اور حدیث ترمذی حواب البر وسلہ سے لی گئی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ منبر پر کھڑے ہو کر بآواز بلند فرمایا کہ اے لوگوں, تم میں سے بعض بظاہر مسلمان ہیں لیکن ان کے دلوں میں ابھی ایمان راسخ نہیں ہوا. انہیں میں متنبہ کرتا ہوں کہ مسلمانوں کو تان تشنی کے ذریعے تکلیف نہ دیں اور نہ ان کے عیبوں کا کھول جگاتے پھریں, ورنہ یاد رکھیں کہ جو شخص کسی کے عیب کی جستجو میں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے اندر چھپے عیوب کو لوگوں پر ظاہر کر کے اس کو ذلیل و رسوا کر دیتا ہے. ایک اور حدیث حضرت عبد الرحمن بن غنم سے اور حضرت اسماء بن یزید سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
अल्लाह ताला के पसंदीदा बंदे वो हैं कि जब उनको देखा जाए तो अल्लाह याद आ जाए, और अल्लाह ताला के बुरे बंदे गीबत और चुगलियां करते फिरते हैं, दोस्तों प्यारों के दरमियान तफरीक डालते हैं, नेक पाक लोगों को तकलीफ मुशक्कत फसाद हलाकत और गुनाह में डालना चाहते हैं। एक मुख्तसर हदीस हजरत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना, ला यदखुलु जन्नता कन्नातुन, कि जन्नत में चोर को दाखिल नहीं होगा। कैस रिवायत करते हैं कि हजरत अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने चंद रफ़क़ा के साथ चले जा रहे थे कि आपने एक मुर्दा आपका एक मुर्दा खच्चर के पास से गुजर हुआ जिसका पेट फूल चुका था। आपने कहा, खुदा खुदा तुम में से अगर कोई ये मुर्दार पेट भरकर खा ले तो इससे बेहतर है कि वो किसी मुसलमान का गोश्त खाए, यानी उसकी चुगली करे। इसी ताल्लुक में हजरत अब्दस मसीह माऊद अलैहिस्सलाम के बाद मलफूजात में आपके सामने रखता हूँ। बैत की खालिस अगराज के साथ जो खुदा तरसी और तकवा पर मबनी है, दुनिया के अगराज को हरगिज न मिलाओ, नमाजों की पाबंदी करो और तौबा और इस्तिग़फ़ार में मसरूफ रहो, नौ इंसान के हकूक की हिफाजत करो और किसी को दुख न दो, रास्तबाजी और पाकिजगी में तरक्की करो तो अल्लाह ताला हर किस्म का फजल कर देगा। औरतों को भी अपने घरों में नसीहत करो कि वो नमाज की पाबंदी करें और उनको गिला शिकवा और गीबत से रोको, पाकिजगी और रास्तबाजी उनको सिखाओ। हमारी तरफ से सिर्फ समझाना शर्त है, इस पर अमल दरामद करना तुम्हारा काम है। हज़रत मुस्लिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, खुदा ताला फरमाता है, वला यक्तब बाबुकुम बाबुन अयहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहमा फीहि मैता, इसमें गीबत करने को एक भाई का गोश्त खाने से तादीद किया गया है। और इस आयत से यह बात भी साबित है कि जो आसमानी सिलसिला बनता है उनमें गीबत करने वाले भी जरूर होते हैं, और अगर ये बात नहीं है तो फिर ये आयत बेकार जाती है। अगर मोमिनों को ऐसा ही मुताहर होना चाहिए था और उनसे कोई बड़ी संलग्न होती तो फिर इस आयत की क्या जरूरत थी। बात यह है कि अभी जमात की इब्तदाई हालत है, बाज कमजोर हैं, जैसे सख्त बीमारी से गुजरता है बाद में कुछ ताकत आ गई है, तो चाहिए कि जिसे कमजोर पावे उसे खुफिया नसीहत करे, और अगर ना माने तो उसके लिए दुआ करे, और अगर दोनों बातों से फायदा ना हो तो खुदा और कदर का मामला समझे। जब खुदा ताला ने उनको कबूल किया हुआ है तो तुमको चाहिए कि किसी का ऐप देख कर सरबस जोश ना दिखलाओ, मुमकिन है कि वो दुरुस्त हो जाए। जल्दी और उजरत से किसी को तर्क कर देना हमारा तरीक नहीं है। किसी का बच्चा खराब हो तो उसकी इसलाह के लिए वो पूरी कोशिश करता है, ऐसे ही अपने किसी भाई को तर्क न करना चाहिए बल्कि उसकी इसलाह की पूरी कोशिश करनी चाहिए। कुरान करीम की यह तालीम हरगिज़ नहीं है कि ऐप देखकर उसे फैलाओ और दूसरों से तस्करा करते फिरो, बल्कि वो फरमाता है, तवासो बिसब्र व तवासो बिलमरहमा, कि वो सब्र और रहम से नसीहत करते हैं। मरहमा यही है कि दूसरे के ऐप देखकर उसे नसीहत की जावे और उसके लिए दुआ भी की जावे। दुआ में बड़ी तासीर है, और वो शख्स बहुत ही काबिल अफसोस है कि एक के ऐप को बयान तो 100 मरतबा करता है लेकिन दुआ 1 मरतबा भी नहीं करता। ऐप किसी का उस वक्त बयान करना चाहिए जब पहले कम से कम 40 दिन उसके लिए रो रो कर दुआ की हो। शादी के कौल का तर्जुमा यह है, खुदा ताला तो जानकर पर्दापोशी करता है मगर हमसाया को इल्म नहीं भी होता और फिर भी शोर करता रहता है। एक औरत
ने गिला किया वो किसी और औरत का गिला किया है मुस्लिम समाज के सामने। आपने फरमाया देखो ये बहुत बुरी बात है जो खुसूसन औरतों में पाई जाती है, क्योंकि मर्द और काम बहुत रखते हैं इसलिए उनको शाबे नादर ही ऐसा मौका मिलता है कि बेफिक्री से बैठकर आपस में बातें करें, और अगर ऐसा मौका मिले भी तो उनको और बहुत सी बातें ऐसी मिल जाती हैं जो बैठकर करते रहते हैं। लेकिन औरतों को ना इल्म होता है ना कोई ऐसा काम होता है, इसलिए सारे दिन का मशगूल सिवाय गिला और शिकायत से कुछ नहीं होता। ये बीमारी अमूमन औरतों में है लेकिन बाद इलाकों के मर्दों में भी पाई जाती है। अब एक इलाके के मर्दों का मैंने ये हाल खुद देखा है कि रात को बैठकर सारे मर्दों और औरतों का गिला अपनी बीवियों से बैठ करते और बच्चों से करते थे, और उनकी मजलिस का मजा यही था कि रात को सोने से पहले खूब गिबत की जाए। फिर मुस्लिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कोई शख्स अधूरी और नाकिस नमाजों से अपने आप को अल्लाह ताला के वजह से नहीं बचा सकता। अधूरी और नाकिस नमाजों से बस अपनी नमाजों को दुरुस्त करो, हरेक किस्म की शिकायत गिला गीबत झूठ इफ्तरा बदज़नी वगैरह से अपने तय बचाए रखो। गीबत के मजमून पर बहुत सी और भी अहादीस और बहुत से इक्तबासात थे जो मैंने अमजन कम कर दिए हैं, क्योंकि अब एक मामला है जो आपके सामने रखता हूँ वो गीबत नहीं है क्योंकि वो सुनने वाले यहाँ बैठे हुए हैं, और बहुत ही अफसोस के साथ मुझे इसका इजहार करना पड़ रहा है। 22 फरवरी 1995 को इंग्लिस्तान की मरकजी मस्जिद के लिए तहरीक का ऐलान मैंने इन अल्फाज में किया था जो मॉडर्न मस्जिद कहलाती है, इसका ऐलान इन अल्फाज में किया था। इस वक्त मैं 5 मिलियन की तहरीक जमात इंग्लिस्तान की मरकजी मस्जिद के लिए करता हूँ। 5 मिलियन की तहरीक हिंदुस्तान की मरकजी मस्जिद के लिए करता हूँ इस दुआ और नीयत के साथ कि लाजमन इंग्लिस्तान की वसी तरीन मस्जिद होगी, इबादतों की गुंजाइश पर जोर होना चाहिए, इबादतों की गुंजाइश पर जोर होना चाहिए जो इसके साथ मुल्हक इमारतें हैं या दूसरे नखरे हैं उनको बेशक नजरअंदाज कर दें। अब ये सादा सी बात है जो हर किसी को समझ आ सकती है, कोई ज्यादा अकल मोटी अकल की जरूरत नहीं, आम इंसान ये बात सुनकर समझ सकता है कि मैंने सख्त मनाही की थी कि मस्जिद से मुल्हका जो दूसरी बातें हैं उनको नखरे समझें और सबसे पहले मस्जिद की तामीर हो और मस्जिद पर ही सारी रकम खर्च हो, इल्ला माशाल्लाह बाद में दूसरी बातों की तरफ भी तवज्जो दी जा सकती है। मुझे अफसोस है कि इस नसीहत के बिल्कुल बरक्स करवाई हुई है, 100% बरक्स। मस्जिद के मुल्हका हिस्सों पर तो दिल खोलकर पैसा बहाया गया है और जो मस्जिद का काम था वो उसी से अधूरा पड़ा हुआ है। जमात इस वक्त बहुत से कर्जों के नीचे इसी वजह से दब चुकी है। जहां तक ठेके देने की कार्रवाई थी उसका अजीब हाल है कि ठेके देने का जो असूल है कि 2-3 फर्मों से ठेके लिए जाएं, उनमें से उनको बताए बगैर कि किसी फर्म ने क्या कीमत डाली है, जो कम से कम हो और मुनासिब हो उसको ठेका दिया जाए, मगर ठेके भी बगैर पूछे एक ही किसी फर्म को दे दिए जाते रहे हैं और शरायत ऐसी तय की गई है जो सरासर जमात के खिलाफ और उस बुनियादी असूल के खिलाफ हैं जो मैंने आपके सामने शुरू में पेश किया था। भारी रकम लाखों पर खर्च हो गई है और जो मस्जिद का हाल है वो अभी आगाज का हाल है, और दूसरी खराबियां इसमें ये हैं कि
आर्किटेक्ट को चाहिए कि वो दूसरे माहरीन इंजीनियर्स को अपने साथ शामिल करें कंस्ट्रक्शन के काम के लिए। मुख्तलिफ किस्म के इंजीनियर्स की जरूरत पड़ती है, प्लम्बिंग के लिए अलग जरूरत होती है, बिजली के तार बिछाने के लिए अलग जरूरत पड़ती है। रवि के मुख्तलिफ किस्म के माहरीन इंजीनियर्स को अपनी कमेटी में दाखिल करना जरूरी है और उनमें से किसी एक को भी दाखिल नहीं किया गया। 100% तुकबाजी पे काम चला है कि अपनी निगरानी में करेंगे और उसके नतीजे में जैसा कि मैंने अर्ज किया है सारा रुपया खर्च हो चुका है और मस्जिद का काम हनूज हो गया अव्वल है और खर्च होने के अलावा अभी हम ऐसे गलत ठेकेदारों को रकम देने के पाबंद हो चुके हैं कानूनन, क्योंकि उनको ये दस्तखत करके दिया गया है कि हम बहरहाल ये काम तुमसे पूरा करवाएंगे और वो रकम सारी अभी उधार पड़ी हुई है। तो ये नहायत ही अफसोसनाक हालत मुझे मजबूरन आपके सामने पेश करनी पड़ रही है। स्ट्रक्चर इंजीनियर होने चाहिए थे, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर होने चाहिए थे, हीटिंग और प्लम्बिंग के इंजीनियर होने चाहिए थे, उनमें से किसी एक की खिदमत भी नहीं ली गई। हालांकि जमात में बकसरत ऐसे इंजीनियर मौजूद हैं। अब हमारे ऊपर हमारे घर में काम हो रहा है, अभी छोटा सा काम है, मस्जिद काम तो बहुत वसी है इसके मुकाबले पर, उसमें भी सब इंजीनियर्स को मैंने शामिल किया हुआ है, स्ट्रक्चरल इंजीनियर, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, दूसरे इंजीनियर, वो शाम को सिर जोड़ते हैं और फिर देख के बताते हैं कि क्या काम किस पर चलना चाहिए। तीन टेंडर कम से कम तलब करने चाहिए थे, वो टेंडर तलब नहीं किए गए, फिर वे की ठेकेदार को टेंडर दे के काम शुरू कर दिया गया। ऐसे तमाम मामलात के लिए मरहूम अमीर आफ्ताब अहमद खान साहब ने शुरू ही में हदायात पर पूरे अमल करते हुए पूरी एक कमेटी की मंजूरी ली थी और मैं हुस्नज़नी करते हुए यही समझता रहा कि उसी उन खतूत पर मरहूम आफ्ताब खान साहब की खतूत पर भी इस काम को आगे बढ़ाया गया होगा। लेकिन अब जब एक सिलसिले में मुझे तहकीक करवानी पड़ी और अखराजात का ऑडिट करवाना पड़ा तो पता चला कि ये सारे फैसले मन तोरा हाजी भुगोए तू मरा हाजी भुगो के मुताबिक एक दूसरे के साथ मशवरे करके करते रहे हैं। शुरू में फेज वन के तहत जिन जरूरी कामों के लिए रकम मुख्तस की गई थी वो भी दूसरे कामों पर लगाए जा चुके हैं और अक्सर उन्हें होने वाले जो मुकाम जो मुकम्मल करने के लिए जरूरी हैं और सबसे बड़ा काम मस्जिद तामीर का है, ये अक्सर नौ बाकी यह कुलिया दिन बाकी पड़ा हुआ है, यानी कर्ज बाकी हैं अभी जो 5 मिलियन की वसूली से ज्यादा हैं और काम हनूज हो गया अव्वल वाली बात है। इसलिए आज मैं ये फैसला कर रहा हूं कि मुझे अब दोबारा 5 मिलियन की तहरीक करनी पड़ेगी। अब 5 मिलियन की जो मैं तहरीक करना चाहता हूं ये अब जाहिर बात है कि मुकामी जमात के बस में तो ये नहीं होगा कि अब ये सारी रकम खुद पूरी कर सके जो खुदा ताला की खातिर कुर्बानी की आदत रखते हैं। अल्लाह ताला उनको तौफीक भी अता फरमाता है और जितना भी खुदा की राह में खर्च करते हैं अल्लाह और राहें वसी कर देता है, उनको बहुत कुछ खुदा अपनी फजल से खुद अता फरमा देता है। ये तो उनका तजुर्बा है जो इस राह में खर्च करने के आदि हैं और जानते हैं कि अल्लाह ताला का उनसे कैसा सलूक हुआ करता है। लेकिन कुछ बुजदिल भी हैं, अल्लाह ताला ने उनको बहुत कुछ दिया है और मेरे इलम में है मगर उनको खुदा के दिए हुए माल में से खुदा की खातिर खर्च करने की तौफीक नहीं मिलती। तो वो सब जो मेरी ये बात सुन रहे हैं उनसे मैं अपील करता हूं कि अपने हालात पर नजर निशानी करें
क्योंकि अल्लाह से तो छुपा नहीं सकते, जो खुदा ने आपको खुद अता फरमाया है, और उसकी राह में खर्च करने से डरते हैं तो आपका माल भी बर्बाद होगा, आपकी औलादें बर्बाद होंगी और कभी भी आपको कोई फायदा नहीं मिलेगा। ये मेरा ऐलान आम है, चैलेंज के तौर पर करके देखें जिसने करना है, उसके सारे अंबार में बरकत हो जाते हैं, औलादें हाथ से निकल जाती हैं और हसरत के साथ वो मरता है। बस वो लोग जो मेरी बात को सुन रहे हों वो अपने हालात को नजरसानी करें। अब जैसा कि मैंने बयान किया था, ये अब सारी कार्रवाई जमात हिंदुस्तान के बस की नहीं रही, क्योंकि बहुत से चंदों में पहले ही मुलव्वस हैं और बहुत से चंदों में खुदा के फज़ल से दिल खोल कर हिस्सा लेते भी रहे हैं और आइंदा भी देंगे। इसलिए मैं इस तहरीक को सारी दुनिया पर वसी करता हूं। मसलन रब्बा की तीनों अंजुमनें खासतौर पर मेरी मुखातब हैं, अंजुमन सदर अंजुमन अहमदिया, तहरीक जदीद अहमदिया और वक्फ जदीद। ये तीनों अंजुमनें कोशिश करें कि जिस हद तक वो बचत कर सकती हैं बचत करके बाकी रुपया हमें मॉडर्न मस्जिद की तामीर के लिए मुहैया कर दें। इसी तरह अमेरिका से और कनाडा और जापान वगैरह की जमातों से भी मेरी ये अपील है कि इस शर्त पर कि उनके लाजमी चंदा जात पर कोई असर न पड़े और अपने आम चंदों में से जो उनका हिस्सा होता है उसमें से भी वो बचत कर सकते हैं और करते हैं, तो ये रकम जिस हद तक मुमकिन हो वो हमारी इस तहरीक में पेश कर दें। जैसा कि मेरी हमेशा से आदत है कि हर तहरीक में मैं अपने और बच्चों वगैरह की तरफ से दसवां हिस्सा खुद अदा किया करता हूँ, तो आज भी मैं आपके सामने ये वादा करता हूँ कि इंशाल्लाह इस चंदे का 50 लाख के चंदे में से दसवां हिस्सा इंशाल्लाह मैं अपनी तरफ से और अपने बच्चों की तरफ से अदा करूंगा। अगर अगले 2 साल के अंदर आप सब लोग ये रकम अदा कर दें और मैं भी कोशिश करूंगा तो इंशाल्लाह हमारी बहुत सी मुश्किलात आसान हो जाएंगी। अब अस नौ ये काम बहरहाल करना होगा। अगर जो नई कमेटी है उसने बचत की और कुछ रकम इसमें से बच गई तो वो जमात की खातिर बचेगी, वो या उनको वापस कर देंगे जिन्होंने पेश की थी बाहर वालों को, और या उनकी मर्जी से किसी और नए काम पे खर्च करेंगे। मसाजिद फंड बहुत हमारा रुपया इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी मसाजिद फंड के जरिए सारी दुनिया में मस्जिदें तामीर हो रही हैं, इसलिए अगर जमातों या चंदा देने वालों ने इजाजत दी तो इस बकिया रकम को हम इंशाल्लाह मसाजिद की तामीर ही में इस्तेमाल करेंगे। इस वर्ष के लिए एक नई कमेटी मैंने बना दी है जिनमें मुख्तलिफ माहरीन को भी शामिल किया है। अरशद बाकी साहब इसके इंचार्ज हैं और उन सब से गुफ्तगू के बाद मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह इस कमेटी की रहनुमाई में अब जिस तरह काम सलीके से होना चाहिए उसी तरह होगा। जो काम दीगर हाल वगैरह के ऊपर रहना होना बाकी है उसको बिल्कुल सरसरदस नजरअंदाज कर दें और मस्जिद की तामीर में बहुत अच्छी मेहनत के साथ सारे इंजीनियर मिलकर काम करें तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि इंशाल्लाह 1-2 साल के अंदर हमारी मस्जिद यूके की सबसे बड़ी मस्जिद बनेगी, जिसमें जो सऊदी अरब वगैरह की तामीर की हुई मस्जिदें सारी शामिल करके मैं कह रहा हूँ, यूके में हमारी मस्जिद के सिवा किसी और मस्जिद में नुमाइयों की इतनी गुंजाइश नहीं हो सकती जितनी हमारी मस्जिद में मुहैया की गई है। तो इस तहरीक के साथ मैं अब इस खुतबे को खत्म करता हूँ। अल्लाह ताला जमात को तौफीक अता फरमाए। अभी मैं खुतबा सानिया के बाद 2 सुन्नतें अदा करने वाला हूँ क्योंकि मैं आने से पहले भूल गया था, तो आपने से अगर किसी ने जुमे की पहली 2 सुन्नतें अदा ना की हों तो वो भी खड़े होकर अदा कर लें
और वरना अक्सर तो घर से लोग पढ़ के जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ला लहु व मन युदलिलहु फला हादिया लहु ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأنتظار كلمة